आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं उन सभी डाउट्स को क्लियर करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग एनी सिंगल सेकेंड वीडियो को शुरू करते हैं। आज की हमारी वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टिंग वीडियो है और जैसा कि कल DSSB ग्रेड 4 जूनियर असिस्टेंट स्टेनोग्राफर की जो कंबाइंड पोस्ट है उनका रिजल्ट आया है। तो सबसे पहले मैनी मैनी कंग्रेचुलेशंस टू दोज जिनका भी कल का रिजल्ट जो है वो क्वालिफाई हुआ है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं उन सभी डाउट्स को क्लियर करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग एनी सिंगल सेकेंड वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट डाउट, टाइपिंग टेस्ट कैसे कंडक्ट कराया जाएगा? अभी तक कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं दिया है और ये टाइपिंग टेस्ट कैसे क्वालिफाई करना है? हिंदी वाले स्टूडेंट्स के लिए 30 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग और इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स के लिए 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग को क्वालिफाई करना मैंडेटरी है। और जो कि ये जो टाइपिंग है वो आपकी पेपर टू स्क्रीन होनी है, यानी कि आपको कोई पेपर दिया जाएगा, साथ ही आपको एक सिस्टम दिया जाएगा और उसमें आपको पेपर से देख के स्क्रीन पे टाइपिंग निकालनी पड़ेगी। अगर स्कोर कितना भी आ रखा है लेकिन टाइपिंग क्वालिफाई नहीं हुई तो फिर वो कैंडिडेट मेरिट लिस्ट से बाहर है। तो अगर फाइनल मेरिट लिस्ट में पहुंचना है तो आपने टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करना ही पड़ेगा। आप जब सेल्फ घर पे प्रैक्टिस करेंगे टाइपिंग की तो आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कीबोर्ड से प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे कौन सा कीबोर्ड मिलेगा इस बारे में हम नहीं जानते और किस तरीके का मैटर आएगा इस बारे में भी कुछ नहीं पता। तो इसीलिए हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कीबोर्ड से हमें प्रैक्टिस करनी होगी ताकि वहाँ पे हम 35 और 40 की स्पीड को अचीव कर सकें। जो टाइपिंग टेस्ट है वो TCS के लैब्स में भी हो सकता है। अदरवाइज जैसा कि DSSB प्रीवियस अपने ईयर्स में करती रहती है, प्रीवियस अगर एग्जाम्स आप उठा के देखेंगे तो टाइपिंग टेस्ट के लिए DSSB इंस्टीट्यूट्स में टाइपिंग टेस्ट करवाती है। तो हमें दोनों चीज़ों के लिए पहले से रेडी होना पड़ेगा। आई अगेन रिपीट कि टाइपिंग आपकी पेपर टू स्क्रीन होगी। इट मीन्स कि पेपर आपको दिया जाएगा और उसे आपको देख के टाइपिंग करनी है सिस्टम पे। इस वैकेंसी में बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने स्टेनोग्राफर और LDC दोनों के लिए अप्लाई कर रखा है, तो उसमें उनकी LDC के लिए टाइपिंग अलग होगी और स्टेनोग्राफर के लिए अलग से उनका स्किल टेस्ट होगा। तो यानी कि जिस भी कैंडिडेट ने 2 पोस्ट के लिए अप्लाई कर रखा होगा, स्टेनोग्राफर और LDC, उन दोनों का अलग अलग आपका स्किल टेस्ट होगा। अगर आपने भी स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए भी अप्लाई किया हुआ है LDC के साथ साथ, तो इस केस में आपके 2 स्किल टेस्ट होने हैं। 2 स्किल टेस्ट से मेरा सेंस ये है कि पहले आपका LDC पोस्ट का स्किल टेस्ट होगा और फिर आपका स्टेनोग्राफर की पोस्ट का स्किल टेस्ट होगा। इन दोनों के जो स्किल टेस्ट हैं वो अलग अलग होंगे, मतलब एक तरीके से LDC पोस्ट का अलग स्किल टेस्ट होगा और स्टेनो की पोस्ट का अलग स्किल टेस्ट होगा। LDC की पोस्ट के लिए जो स्किल टेस्ट होगा वो किस तरीके से होगा वो हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए। तो स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए आपको 80 वर्ड पर मिनट की डिक्टेशन बोली जाएगी, जो कि 10 मिनट तक चलेगी। और अगर आपकी इंग्लिश स्टेनो है तो आपको 55 मिनट का टाइम दिया जाएगा उसे ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए, और हिंदी स्टेनो है तो आपको 65 वर्ड पर मिनट का टाइम दिया जाएगा। वन इम्पॉर्टेंट थिंग कि इसके अंदर जनरली SSC के अंदर ऐसा होता है कि डिक्टेशन के बाद आपको 10 मिनट मिलते हैं उसे रीड आउट करने के लिए, लेकिन DSSB में ऐसा नहीं होता है। DSSB में आपको डिक्टेशन ख़त्म होते ही आपका टाइपिंग जो है वो शुरू हो जाती है, यानी कि आपको 10 मिनट डिक्टेशन रीड करने के लिए नहीं मिलेंगे। तो उसी हिसाब से आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा। साथ ही साथ DSSB, बिकॉज अगर हमने शॉर्ट एंड डिक्टेशन को क्वालिफाई कर लिया और टाइपिंग हम क्वालिफाई नहीं कर पाए तो फिर हम एलिजिबल हो जाएंगे, हम स्किल टेस्ट क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, उन्हीं कैटेगरी में हम कंसीडर होंगे। तो डिक्टेशन के साथ साथ शॉर्ट हैंड के साथ साथ आपको टाइपिंग भी क्वालिफाई करनी होगी, तभी आप स्किल टेस्ट में क्वालिफाई होंगे, और स्किल टेस्ट में क्वालिफाई होंगे तभी मेरिट लिस्ट में आपका नेम आएगा। और अब बात कर लेते हैं हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, वो ये है कि बहुत से कैंडिडेट्स का ये डाउट है कि मैम हिंदी टाइपिंग में कौन सा फॉन्ट मिलेगा, मंगल इंस्क्रिप्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आपकी कंफर्मेशन के लिए मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि अभी
पोस्ट कोड जो 2024 में डीएसएसबी के एग्ज़ाम्स हुए थे, उसमें एक पोस्ट कोड था 65/24, जो कि पर्सनल असिस्टेंट हिंदी की पोस्ट थी। उसका सीबीटी एग्ज़ाम हो चुका है और उसका स्किल टेस्ट भी हो चुका है जनवरी में। आप डीएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं कि उसके स्किल टेस्ट में डीएसएसबी ने कृतिदेव फॉन्ट के साथ साथ मंगल फॉन्ट को भी अलाउड किया था। इसमें उन्होंने स्पेशली मेंशन कर रखा था कि कृतिदेव और मंगल में से कोई भी एक फॉन्ट जो है वो कैंडिडेट अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकता है। और ये जो स्किल टेस्ट है वो जनवरी में हुआ था, शायद इसकी 15 या 17 स्किल टेस्ट की डेट थी। तो उस अकॉर्डिंग देख के हम ये बिल्कुल कह सकते हैं कि ग्रेड 4 और स्किल टेस्ट की जो आपका स्टेनो का होगा उसके अंदर आपको मंगल इंस्क्रिप्ट का जो फॉन्ट है वो बिल्कुल मिलेगा। सो द कंक्लूजन इज़ दैट कि आप बिना टेंशन के मंगल इंस्क्रिप्ट फॉन्ट के साथ अपने तैयारी को कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि मंगल इंस्क्रिप्ट का फॉन्ट भी आपको डीएसएसबी के स्किल टेस्ट में दिया जाएगा। सो डोंट वरी, आप तैयारी को बिल्कुल पीक पे रखिए, क्योंकि डीएसएसबी के अंदर स्किल टेस्ट में ही मैक्सिमम बच्चे निकालते हैं वो लोग। एंड एक और एडिशनल इन्फॉर्मेशन, अगर आपका भी डीएसएसबी हिंदी का टाइपिंग टेस्ट है और साथ ही साथ आपका स्टेनो का टेस्ट है, तो स्पेशली स्टेनो को टारगेट करते हुए डीएसएसबी हिंदी वाले बच्चों के लिए कुछ डिक्टेशंस बिल्कुल एग्ज़ाम इन्वायरमेंट के साथ मैंने चैनल पे डाली हुई हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप अपनी प्रिपरेशन को और बूस्ट करना चाहते हो तो उन डिक्टेशंस को लिखना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल एग्ज़ाम एनवायरनमेंट के साथ बनाई गई हैं। तो पसंद आई हो तो लिख लेना। इस वैकेंसी में सबसे ज़्यादा फ़ायदे में जो बच्चे हैं वो हैं स्टेनो वाले, और जिन्होंने एलडीसी और स्टेनो दोनों के लिए अप्लाई कर रखा है, क्योंकि उनके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो वो स्टेनो भी क्रैक कर सकते हैं, स्टेनो की जॉब भी ले सकते हैं किसी भी डिपार्टमेंट में, साथ ही साथ वो एलडीसी की जॉब भी ले सकते हैं। तो अगर मान लेते हैं कि अगर उनकी स्टेनो इतनी अच्छी नहीं है तो एटलीस्ट उनके पास एक एलडीसी एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ग्रैब करने के लिए। तो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल अपने हाथ से जाने मत देना, क्योंकि दिल्ली में डिपार्टमेंट मिलना, वो भी गवर्नमेंट जॉब, ये हर एक कैंडिडेट का ड्रीम होता है। तो अपना बहुत ध्यान रखिएगा, और इसी के साथ ये वीडियो करते हैं समाप्त। फिर भी अगर अभी भी किसी भी तरीके का डाउट आपका रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। आई विल ट्राई कि मैं जल्द से जल्द उसका जवाब दे सकूं। तो अपना ध्यान रखिए, आगे बढ़ते रहिए, स्किल टेस्ट की तैयारी बहुत अच्छे से करनी है, और बाय बाय, टेक केयर। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ इसी तरीके के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।